चलो ये खा लेता हूँ। पॉपकॉर्न तो मेरी फेवरेट है। बैठ के आराम से पॉपकॉर्न खाता हूँ। ठीक है, मजा आ रहा है मुझे, टेस्टी लगती है ना। अरे ये कैसे बारिश सी हो रही है, ये कैसे मौसम खराब हो गया भाई, बारिश शुरू हो गई है। अरे अब मैं घर कैसे जाऊँगा? क्या गिर रहा है? ये तो कैंडी गिर रही है। अरे कैंडी की बारिश हो रही है तो। अरे Okay. वो तो